मैंने बनाया कैसा गोल्ड दुनिया का मेडल है भाई? सबसे बड़ा गोल्ड मेडल। इसके लिए मैंने भाई खरीदे साहब। ऐसे लकड़ी के बोर्ड जिनको मैं बाइक पे रख के लिए आया। फिर इस बाइक पे मशीन भैया से इनकी रखना, कटिंग क्या चालू करते कर हैं, दी और वीडियो वेस्ट लास्ट तक मटेरियल बनेगा। निकाल के हमारा मेडल सर्कल की भाई शेप साहब, में आ कटिंग चुका कराना, है, जो सर्कुलर देखने में पीस बहुत है। बड़ा भी लग रहा है। फिर एक गोल्ड ये कलर कैसा का है? स्प्रे मैं इसके ऊपर करने लग स्प्रे गया कर और रहा है। स्प्रे से बढ़िया कलर आ नहीं रहा था, इसीलिए मैं पेंट ब्रश से करने पेंट कर लग गया। रहा है। फिर धीरे धीरे तैयार है हमारा गोल्ड मेडल। फिर रेड कलर की रिबन डाल के ये है नॉर्मल मेडल और ये है सबसे बड़ा गोल्ड मेडल, जिसे मैंने गले में भी टांग लिया, पर भारी होने की वजह से नीचे गिरते ही इसके 2 टुकड़े हो गए।